अगर तुम्हें भी प्रीमियम साउंड इफेक्ट्स चाहिए तो ये एक वेबसाइट किसी खजाने से कम नहीं है। चलो मोबाइल की स्क्रीन पर गूगल में सर्च करना माई इंस्टेंट और इस पहली वेबसाइट को ओपन कर लेना। यहाँ पर तुम्हें दुनिया भर के साउंड इफेक्ट्स मिल जाएंगे लाइक, और तुम इसे एक क्लिक में डाउनलोड कर सकते हो MP3 में। और भी बहुत सारे साउंड इफेक्ट्स मिल जाते हैं। और हाँ, इसमें एक और बात कैटेगरीज भी यहाँ पर तुम्हें दी जाती हैं बहुत सारी।